इंजन लाइट कैसे जल गई? ये क्या हो गया? Hi everyone, good morning. Naughty boy. दो मिनट के 2 सेकंड के लिए गोटे मुंह में आ गए थे गाइस। इसलिए आपको अपनी बाइक की ब्रेकिंग अच्छी रखनी चाहिए। कभी भी ब्रेक पैड्स पे सेक्रीफाइस मत करो, क्योंकि कुछ नहीं पता कब कौन कहां से आ जाए। इसलिए दिमाग और आंखें खुली रखो। अगर तेज राइड कर रहे हो तो कभी भी आपको हार्ड ब्रेकिंग करनी पड़ सकती है। आप लोगों की नई स्विफ्ट को लेके क्या राय है गाइस? जल्दी आप लोगों की नई स्विफ्ट को लेके क्या ओपिनियन है बताना। मुझे तो उतनी खास नहीं लगी। मतलब पहली वाली जो, इससे पिछली वाली जो जनरेशन होती थी वो अच्छी लगती थी काफ़ी। बट आई डोंट नो अंदर से स्पेशियस हो गई है या फिर चीज़ें बेटर हुई हैं या फिर नहीं, क्योंकि इंजन तो 3 सिलेंडर कर दिया है और वो कम हॉर्स पावर बनाता है बट बेटर माइलेज देता है, तो दैट कुड बी अ प्लस पॉइंट। डॉगोस इन्होंने काउस से इंस्पिरेशन ले लिया मेरे को लग रहा है। अब डॉगोस भी ऐसे रैंडम सड़क पे बैठे रहते हैं, खड़े रहते हैं।
निकल रहा हूँ थोड़ा सा बाहर, कहूँ आपको थोड़ी बच्चे कितने खुश होते हैं यार ऐसे बाइक देख के, बेशक छोटी बाइक हो कोई भी, लेकिन बच्चों को बहुत खुशी होती है। मैं भी और आप लोग भी जब ऐसे बच्चे हुआ करते होगे तो कितनी एक्साइटमेंट हुआ करती होगी ऐसे बाइक देख के कि बड़े होकर ऐसे बाइक लेंगे। और जब बड़े हो जाते हैं तो बाइक चला रहे होते हैं डिप्रेस्ड माइंड के साथ। वरना वाला भाई चेस कर रहा है पूरा। वरना चेस कर रही है गाइस, वरना चेस कर रही है। बीमर में हुआ नहीं, पंचर नहीं हुआ यार, वो ऐसे रुकी है। यार मेरी इंजन लाइट जल गई है, शिट। इंजन लाइट कैसे जल गई, ये क्या हो गया? अबे यार इसकी इंजन लाइट जल गई यार, शिट। कुछ तो कलेश हुआ है शायद से। आई होप सो ऐसी जल रही हो ये, बट ऐसे आज तक तो नहीं जली यार इसकी इंजन लाइट कभी भी। 40,000 किलोमीटर चल चुकी है और फर्स्ट टाइम ये लाइट जली है ऐसे। यहाँ पे पुलिस खड़ी होती है, पुलिस रोक लेगी ना तो चालान काट देगी गंदे वाला। फिर क्या पकाता हूँ यार मैं। हैट्स ऑफ टू द लिसनर्स, ऐसी पकाऊ बातें सुनने के लिए। Okay guys, see you all in the next video. Bye bye, take care.